तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि जब आप स्ट्रीम करते हो तब आपको एक वॉइस सुनने को मिलती है ट्रायल वर्जन अपनी स्ट्रीम में। तो सिंपली आपको करना क्या है, स्ट्रीमलैब्स OBS खोलना है। स्ट्रीमलैब्स OBS खोलने के बाद ऑडियो इनपुट कैप्चर में जाना है और उसको रिमूव कर देना है और ऑडियो आउटपुट कैप्चर को भी रिमूव कर देना है याद से। और आपने कोई भी अपने पीसी में कैम डाउनलोड किया होगा, IV कैम हो गया, ड्रॉइड कैम हो गया, आपने उसको डिलीट कर देना है, प्रॉपर से अनइंस्टॉल कर देना है। फिर आपको अपना पीसी रीस्टार्ट करना है। आपको याद से अपने पीसी को रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट होने के बाद आपको अपना स्ट्रीमलैब्स OBS खोलना है और जो आपकी पुरानी सेटिंग्स है ऑडियो इनपुट और ऑडियो आउटपुट की, आपको फिर से ऐड करना है ऑडियो इनपुट एंड ऑडियो आउटपुट को, और बस आपका काम हो जाएगा। आप जब अपनी अगली स्ट्रीम करोगे आपको रिजल्ट्स मिल जाएंगे। तो वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना और अपने दोस्तों में शेयर करना। थैंक यू।